प्लास ब्रश में हाथ रखो। पेचकस दे हमें। सफाई करो जल्दी करो। जल्दी कर सफाई करके लेके मिनट मार। थोड़ा तेल लैके लीड लैके यार। हाँ तेल लैके लीड लैके जल्दी करो। ले आओ लीड ले आओ। लीड लगा आप सीरियस लैके यार जल्दी कर। दो स्प्रिंग हैं तेरे अंदर। ले आओ तार ले आओ लीड ले आओ जल्दी करो। कपड़ा दें लीड दूसरी दो। मेरा कंप्रेसर में हाथ रख यार। लो यार ना लगे मैं देख मार
ये से लगाना डायरेक्ट लगा चला साफ करो पहले इनू अंदरों साफ करो चंगी तरह कंप्रेसर ठीक है बिल्कुल ओके है कंप्रेसर पंप तो जाम सी कंप्रेसर जाम टुट गया कंप्रेसर ठीक है ਇਹਦੇ ਅੰਦਰੋਂ कचरा साफ करो इन चंगी तरह ना धो बंदे कपड़ा दे ਇਹਨੂੰ ਧੋ ਇਹਦੇ ਨਾਲ तेल ना धो साफ करो कचरा ਇਹਦੇ चंगी तरह ਵਿੱਚੋਂ ਇਹਦੇ उस तो बाद ਇਹਦਾ कचरा देखो है कचरा साफ करो सारा इन्हों फिटिंग करिए कंप्रेसर में अस्सलाम वालेकुम जी। ये गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया था, पाइपलाइन वगैरह मुकम्मल लीक हो गई थी। इसकी पाइपलाइन नहीं डाल रहे हैं, नहीं लगा के और मुकम्मल वगैरह फिटिंग कर रहे हैं इसकी। ये इसका कंप्रेसर है,
बैंड है ना बहुत सकता है गोल नीचे ठाड़ है क्या जगह है करीब ही था लाने हाँ ला दे सिंगल हाँ लाएगा कम हैं बता ही रही हो बाल ये लिक्विड लाइन लगा रहे हैं लगा भी है सेक्शन वाले। ये ऑयल है, इसके अंदर ऑयल डाल रहे हैं। कंप्रेसर ऑयल ना आसान चौरस भाई अरे आसान चलो अली क्लच फिर कहाँ थोड़ा क्लच करा ले हाँ चल चौरस चौरस दे मौसम भी बड़ा प्यारा बन गया बारिश वाला। हाँ अली हाथ हाँ देता है नहीं बेटा चाहिए कौन है अली किधर गया चावल अच्छा चाहिए उस्ताद जी मैं 200 में ला दूँ नहीं और ये उतरा दिया सही है कम करना चाहिए डिस्चार्ज वाली लाइन लगा रहे हैं। थोड़ी बैंड है
अस्सलाम वालेकुम जी। ये कंप्रेसर चेंज कर रहे हैं इंशाल्लाह ताला। कंप्रेसर नीचे से सारा लीक हो गया, दोबारा कंप्रेसर लगा रहे हैं। ये कंप्रेसर है, निकाल रहे हैं इसको। लीक हो गया था कंप्रेसर। ये सारा यहाँ से लीक हो गया कंप्रेसर। अब इसको कंप्रेसर नहीं लगाएंगे, इंस्टॉल करेंगे इंशाल्लाह ताला। ये DC इन्वर्टर AC है ओरिएंट का। कार्ड हमने ये खोल दिया इसका। ये पड़ा कार्ड इसका, ओरिएंट का इंट्रॉन मॉडल है ये, इसका कार्ड पड़ा है। ये इसका कंप्रेसर है और इसके अंदर कंप्रेसर नया लगा रहे हैं, बिल्कुल 0 मीटर। इंस्टॉल करके आपको फिर नई वीडियो में दिखाएंगे इंशाल्लाह ताला, नेक्स्ट वीडियो में। चले भाई, टांका लग गया। अब टांका लीक नहीं होगा इंशाल्लाह। सिल्वर का टांका। ओके।